हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी सायरा यूसुफ। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम टू अनदर व्लॉग। वेलकम टू अनदर अ वेरी ब्यूटीफुल डे। मेरी तरफ से आप सबको रमज़ान मुबारक। आज फाइनली मैं भी एक वीडियो न्यू लेके आ गई हूँ जो कि है मैकरोनी की रेसिपी। और इसके लिए मैं अब ये चिकन बॉईल करने के लिए रखने लगी हूँ। ये आप इसके या तो आप इसको बॉईल करते हुए भी कट कर सकते हैं लंबाई में, या तो आप इसके रेशे भी कर सकते हैं, या आप वो क्यूब्स में भी इसको काट सकते हैं। मैं क्योंकि मुझे पहले ही बेचारी में ज़ख्मी हो गई हूँ छुरी के साथ, तो इसीलिए मैं इसको बॉईल करके बाद में रेशे रेशे बना लूँगी। इसको बॉईल करने के लिए मैंने हाफ़ टी स्पून लिया है नमक का, हाफ़ टेबल स्पून नमक का लिया है, हाफ़ मैंने टी स्पून लिया उसका काली मिर्चों का, और साथ में चाट मसाला मैंने लिया है 1 चम्मच। ये मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और उसके बाद मैं इसको फ्लेम ऑन करके तो उस पर रख दूँगी। ये मैंने रख दिया। जब तक ये बॉईल होता है हमने ये जितनी भी वेजिटेबल्स वगैरह कट की हैं इसको हम अच्छे तरीके से वॉश कर लेते हैं। फिर हम इसका मैकरोनी का मसाला तैयार करेंगे। मैकरोनी भी मैंने बॉईल करके रख दी थी। मैकरोनी प्लस पास्ता मिक्स करके ही हम बनाएंगे। और ये जो पास्ता है इसको मैंने बॉईल करने के लिए सबसे पहले गर्म पानी किया। ठंडे पानी में नहीं आपने इसको बिल्कुल भी डालना, क्योंकि फिर वो नीचे लग जाती है बर्तन के तो ख़राब हो जाती है। आपने सबसे पहले पानी बॉयल जब हो जाएगा उसके बाद आपने इसको ऐड करके आपने 1 टेबल स्पून या 2 टेबल स्पून, 1 टेबल स्पून इनफ होता है, आपने डाल देना है उसका ऑयल का, ताकि वो जब ठंडी हो जाए तो तब बिल्कुल भी साथ जुड़े ना, वरना तो वो ना साथ जुड़ती तो अजीब सी बन जाती है। तो मैंने अब डाल दिया इसमें, मैंने डाला था 1 टेबल स्पून उसका ऑयल का। हेलो फ्रेंड्स, 1 टेबल स्पून मैंने डाल दिया था ऑयल का, और साथ में मैंने हाफ़ टेबल स्पून डाल दिया था नमक का। ऐसे ही मैंने मैकरोनी के लिए भी किया। अब ये जो भी मैंने वेजिटेबल्स वगैरह कट किए हैं इसको वॉश कर लेते हैं। हेलो अच्छा, ये मीडियम साइज़ का हमने एक प्याज लिया है, लेकिन ये हम सारा नहीं डालेंगे क्योंकि वो ना फिर मीठी बन जाती है। और इसके बाद हमने ये कैप्सिकम लिए हैं 4, ऑलमोस्ट 3 नॉर्मल साइज़ के लिए हैं। और ये हमने गाजर लिए हैं 2। ठीक है, ये हमने सारा कुछ कट कर लिया। ये चिकन भी बॉईल हो रहा है, इसको हमने बिल्कुल सुखाना है, पानी ज़ाया नहीं करते। वो चिकन का फिर उसी में ही ना टेस्ट रहता है जब पानी बिल्कुल सुखा लेते हैं। अच्छा, ये अब हम लोग डाल रहे हैं इसमें लहसुन की पेस्ट। ठीक है, ये मैंने लहसुन की पेस्ट भी डाल दी। इसको अब अच्छे तरीके से सारा प्याज जल गया। ये अब मैंने पहले प्याज को हल्का सा लाल कर लिया था और अब मैंने इसमें लहसुन डाला है। इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे ना इसको पकाना है, ताकि जितनी भी लहसुन की वो महक आती है ना वो ख़त्म हो जाए। ठीक है, ये ज़रा थोड़ा सा महक वगैरह ख़त्म करके देन मैं दोबारा से स्टार्ट करती हूँ। अच्छा, नमक हमने 1 टेबल स्पून डाला। अब हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च में डाल रही हूँ। और प्याज ना वो मुझसे नहीं चला, ठीक है वो उसका गैस का मसला है, मुझे कुकिंग आती है। थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी बिल्कुल लाल मिर्च हम डालेंगे। सोया सॉस, नॉट विनेगर। अच्छा, सोया सॉस ये भी हस्बे ज़रूरत, मतलब 3 टेबल स्पून लगा लें, वो डालेंगे, ज़्यादा नहीं, इसका भी टेस्ट ना बहुत अजीब सा लगता। विनेगर डालेंगे 1 टेबल स्पून, या जो उसका कैप होता है ना वो 2 कैप्स। 2 कैप्स काफ़ी होते हैं। और चिली सॉस हम डालेंगे वो भी 2 टेबल स्पून। ये चिली सॉस भी हम 2 टेबल स्पून डालेंगे ऑलमोस्ट। अब इसको वो हल्की आंच पे रहना है, तो फटाफट बस काम नबेड़ो। हल्की आंच पे हमने इस पर लिड दे दी है। अब थोड़ी सी ये जब नरम हो जाएगी उसके बाद फिर हम इसमें डालेंगे बंद गोभी। अच्छा, अब ये देखें, ये मैंने बिल्कुल, ये देखें ऐसे अभी भी खड़ी खड़ी है और ऐसे ही हमें पसंद है। अब मैं इसमें चिकन ऐड कर दूँगी। ठीक है, ये चिकन के मैंने देखे, एक मिनट दिखाती हूँ। रेशे रेशे बनाने थे, लेकिन मुझे ना वो रेशा टाइप नहीं पसंद। ऐसे मैंने थोड़े से ना ऐसे बना देंगे, इसमें ऐड कर देंगे। एक मिनट मैं साफ़ कर लूँ इसको। ये देखेंगे मैंने चिकन भी ऐड कर लिए। समोसे तो बना लेते हैं, कोई मसला नहीं, मेरे होते हुए टेंशन ना लिया करो। तुम्हारे होते हुए तो टेंशन जलना है। बदतमीजी ना करो, वो मेरी वजह से नहीं जला, समझ आई? किसकी वजह से जला? वो गैस की वजह से जला। आपकी वीडियो, कुछ आपकी वीडियो की वजह से। हाँ
देखिए मैंने आपकी वजह से ना, आपको रेसिपी मिल जाए, मैंने यूट्यूब पे वो अपलोड करनी थी रेसिपी, उसके चक्कर में ना बस हम कौन से भाई प्रो हैं, ठीक है ना, तो बस उसके चक्कर में मेरा प्याज जल गया। खैर कोई बात नहीं, ऐसे ही सीख जाएंगे कभी ना कभी जाके। अभी ये वाला पानी डालना है जो बचा है ना इसका चिकन का। इसमें ना एक हमारे पास बहुत ज़्यादा मज़े का चाट मसाला भी है, वो भी मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी, और मैक्रोनी मसाला है, ये मैक्रोनी मसाला मैं आपको दिखाती हूँ। ये इतना मज़े का है, ये भी हम ऐड करेंगे इसमें। ओके, ये हम एक पूरा इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। इसके बाद देखेंगे कि और डालना कि नहीं डालना, वैसे एक ही हम इसमें ऐड करते हैं, और थोड़ा सा चाट मसाला भी मैं ऐड करूँगी इसमें। अच्छा वैसे मैं ना इसमें मैक्रोनी में ना टमाटर और वो भी डालती हूँ दही, बट क्योंकि आज तरह टाइम कम था तो फटाफट हमने इंस्टेंट मैक्रोनी बनाई है। अपनी रेसिपी में इंशाल्लाह जब गैस का भी नहीं ना मसला होगा, जब बिल्कुल ओके होगा सारा सीन, तो फिर मैं भेजूँगी, क्योंकि मुझे सिलेंडर पे बहुत ज़्यादा डर लगता है, तो इसीलिए। तो सोने अभी नहीं, अफ्तारी के बाद जाएंगे नहीं तो इसीलिए ना बस अब जल्दी से ना मैंने ये बना ली थी। ऐसे मेरी सिस्टर बनाती है तो मैंने इसीलिए उसके अकॉर्डिंग बना ली, लेकिन जो मैं बनाती हूँ वो बहुत ज़्यादा मज़े की होती है ना। जो मैं बनाती हूँ वो ज़्यादा मज़े की होती है, प्याज वगैरह और टमाटर दही वगैरह डाल के जो बनाती है। हाँ होती तो तुम्हारी भी अच्छी है। पहले हम ऐसे करते थे, इसी में ही ना हम लोग एंड पे केचप और वो भी डाल देते थे मायोनाइज, लेकिन अब हम लोग वो ना एंड पे जिसने डालना हो तो वो डाल लो, बहुत ज़्यादा मज़े की नहीं मुझे लगती, नॉर्मल ही है मसाला, तुम डाल लो इतना सा। ये हम वो चाट मसाला बहुत मज़े का वो डाल रहे हैं। मिलता कहाँ से खुद ही ढूंढ लेंगे। अब ये थोड़ी सी ना नरम होने शुरू हो गई हैं गाजरें, तो इसीलिए अब हम ना बंद गोभी भी डाल देंगे। हाँ जी, हमने यही पास्ता मैक्रोनी भी बनानी है, और इसी के ही हमने बनाने हैं समोसे, अगर बन गए तो वरना तो वो अफ्तारी के बाद, क्योंकि अफ्तारी को टाइम रह गया है 15 मिनट्स ऑलमोस्ट, तो उसमें हमारी मैक्रोनी ही तैयार होगी, समोसे फिर हम बाद में तैयार करेंगे, लेकिन मैं वो भी बीच में थोड़ा सा क्लिप ऐड कर दूँ। ओके। अच्छा जो सब्जियां हैं ना वो भी आप ना क्यूब्स में काट सकते हैं, लेकिन मुझे लंबी लंबी पसंद है, तो इसीलिए 2 बार मेरा हाथ लगा है माँ, तो इसीलिए मैंने ना लंबाई में काटी है। अयान अच्छा ये देखें जी, ये ना हमारा मटेरियल तैयार हो गया, जो हमने अमेज़ा बनाया है वो हमने तैयार कर लिया। अब इसमें से थोड़ा सा मैं अलग से कर लूँगी उसके लिए, समोसों के लिए, क्योंकि समोसों में थोड़ी सी मिर्च ना तेज़ रखेंगे, वो हम बाद में देख लेंगे कि अगर मिर्च इसमें वो कम हुई ना तो फिर हम और मिर्च मसाला वगैरह डाल देंगे ना। इसके बाद पास्ता ऐड करते हैं। ये देखें ना, ये ऐसे बेशक साथ जुड़ी होती है, लेकिन वो बिल्कुल जैसे नरम पड़ जाती है ना, वो चीज़ नहीं होती। अगर आप ठंडे पानी में गर्म मैक्रोनी को रख दें ना और ऑयल भी लगाया हो तो फिर सही होता है। अब जैसे ये भी है, ओ सारी क्यों डाली है बेटा? उसके अंदर नहीं डालनी है, समोसों के अंदर ये वाली। चलो ठीक है, बस ही मिक्स कर। चलो ये मैं मिक्स कर लूँ। ये देखें जी, ये सारा मिक्सअप कर लिया। अब फाइनल प्रेजेंटेशन मैं इसकी दिखाती हूँ, और दिखने में तो मुझे बहुत ज़्यादा मज़े की लग रही है। अब ये खा के तो फिर सबसे रिव्यूज़ लेंगे कि कैसी बनी है। वैसे मैंने बनाई बहुत देर बाद है। अच्छा, इसको पहले इसलिए ज़्यादा नहीं बॉईल किया था ताकि इसको बाद में थोड़ा सा ना हल्की आंच पे ना दम पे रख दें और गर्म रहे ये। तो अब इसको मैं वो ऊपर ढक्कन दे के हल्की सी आंच पे रख दूँगी, ताकि मैक्रोनी के साथ भी सारा मसाला ना लग जाए, मैक्रोनी और पास्ता के साथ। फिर ना वो फीका फीका टेस्ट नहीं आता, बिल्कुल साथ ना उसकी रल मिल जाती है, घुल मिल जाती है। घुला मिला इंसान को भी होना चाहिए ना, वैसे ही मसालों को भी उसके साथ घुल मिल जाना चाहिए। ये है जी मेरी मैक्रोनी की फ़ाइनल लुक। फ्लैश लाइट ऑफ करके तो मैं दिखाती हूँ, ऐसे तो बहुत काली काली आ रही है, लेकिन है बहुत प्यारी सी लुक इसकी। तो मैं फ्लैश लाइट ऑफ करके फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखें जी, मज़ेदार मैक्रोनी। अब खाएंगे तो पता चलेगा, सबसे रिव्यूज़ लेंगे, ऑनेस्ट रिव्यूज़ कि कैसी बनी है। आप सब भी बताइएगा कि आपको मैक्रोनी दिखने में कैसी लग रही है। मुझे तो मज़े की लग रही है, अब खाने से पता लगेगा
और आपने वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। इंशाल्लाह बहुत जल्द आऊँगी एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले घर के बड़े को देते हैं पापा, ये ले खा के बताएं कैसी बनी है। जल्दी जल्दी चलो मनीम सबको डाल के तो। हाँ जी पापा जी कैसी बनी है? अच्छी बनी है। अच्छी बनी है, थैंक यू। अब मैं भी ज़रा चेक कर लूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाइस सारा, नाइस, गुड। बहुत मज़े की है, बहुत मज़े की है। मामा जी आप भी बताएं कैसी बनी है, बताएं ना। सब्र करो, खाएंगे तो खाऊंगी तो बताऊंगी ना बेटे। खा तो लिया आपने? कब खाई है? मैंने तो खजूर खाई है। अच्छा अच्छा, बताएं। नीनू आप बताएं खा के कि कैसी बनी है। कैची मायनीज में डालती हूँ। बहुत गंदी, आपसे ये उम्मीद है। बहुत डर्टी। मामा कैसी बनी है? बहुत मजे की। बहुत मजे की, थैंक यू। ओके जी, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। आई होप सो कि आपको मेरी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं आऊँगी एक नई रेसिपी या वीडियो के साथ। बाय बाय।